निशु भाई का पावर दिखाता हूँ, क्योंकि आप लोगों ने सिर्फ उन्हें ब्लॉक करते हुए, स्टंट करते हुए, टोचन मुकाबला करते हुए, लोगों को हंसाते हुए और ट्रैक्टर मॉडिफाई करते हुए देखा होगा। लेकिन ये निशु भाई अंदर से कुछ और ही है। अरे कहना क्या चाहते हो? मतलब ये निशु भाई अंदर से बहुत दिलदार आदमी है। और एक बात बताओ कि आप लोगों ने निशु भाई को डांस करते हुए देखा है? नहीं। अभी तक नहीं देखा तो चलिए फटाफट दिखाता हूँ कि भाई कितना खतरनाक डांस करते हैं। लेकिन उसे देखने से पहले आज हर एक निशु देशवाल लवर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों ये रहा उनका डांस का वीडियो।